नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त आदित्यनाथ झा इंस्पायर टू हिंदी से। और आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे एंड्रॉइड फ्लैगशिप के बारे में जिसके बारे में हाइप बहुत ज्यादा है और ये इसको चला के मुझे भी काफी ज्यादा मिक्स्ड फीलिंग्स आई। और आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 प्लस के बारे में सब कुछ और दिखाने वाला हूं इसकी एक जबरदस्ती अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 प्लस जो है इनका सबसे नया फ्लैगशिप है और अनबॉक्सिंग की शुरुआत करते हैं। बॉक्स के अंदर आपको मिलता है सबसे पहले एक बढ़िया सा नोट 10 प्लस। इसके अलावा आपको मिलता है इस फोन के लिए केस, एक USB-C डाटा केबल, एक सिम इजेक्टर टूल जो है पिन, वो एक AKG का स्टीरियो ईयरफोन्स वाला जो एक पीस है वो मिलता है बहुत बढ़िया ऑडियो क्वालिटी के साथ, एक फास्ट चार्जिंग ट्रैवल अडेप्टर मिलता है, यूजर मैनुअल मिलता है, वारंटी कार्ड मिलता है। इसमें जो फास्ट चार्जिंग मॉड्यूल दे रखा है वो बहुत ही गजब वाला मॉड्यूल है और ये फोन शायद से अभी सबसे तेजी से चार्ज होने वाले फोन्स में से एक है। अब अगर मैं इस फोन के बारे में बात करूं, बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात करूं, बड़ा सा फोन है, काफी मतलब एक अलग सही ब्रिक वाली फीलिंग आती है इसमें। 196 ग्राम्स इसका वजन है, बहुत ज्यादा लाइट वेट तो नहीं है, पर अगर आप इसकी स्क्रीन साइज को कंसिडर करें 6.8 इंचेस की, तो फिर भी काफी हद तक सही लगा मुझे यूज करने में। मुझे याद है वो एक जमाना हुआ करता था जब 7 इंच का साइज कंसिडर किया था टैबलेट के लिए साइज, और आज की डेट में फैबलेट आ गए जिनका इतना बढ़िया स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है कि 6.8 इंच की डिस्प्ले को भी हम फोन ही मान रहे हैं। तो मतलब काफी बढ़िया इनोवेशन हुआ है इस मामले में। इसमें शायद से सबसे स्मॉलेस्ट टॉप और बॉटम बेजल्स है अभी करेंटली अवेलेबल सारे स्मार्टफोन्स में से। इसके अंदर जो डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले दे रही है बहुत ही जबरदस्त लगती है और शायद से सबसे बेटर पैनल्स में से है जो अभी बाहर है फोन्स उनमें से। और दुखी होने वाली बात यह है कि इतने फ्लैगशिप लेवल के फोन में भी हाई रिफ्रेश रेट मौजूद नहीं है। इस फोन में मल्टीपल कलर ऑप्शन दे रखे हैं जिसमें से ऑरा ग्लो वर्जन सबसे मस्त और क्रेजी लगता है एकदम देखने में। और अगर आप चाहते हैं कि आपको लोग मुड़ मुड़ के ज्यादा ना देखे तो आप इस पे एक स्किन या फिर केस जरूर लगाइए क्योंकि बहुत ज्यादा चमकता है। बॉटम पे इसके लिए आपको स्टाइलस दे रखा है जो कि S पेन है और बॉटम पे ही आपको स्पीकर ग्रिल और माइक्रोफोन मिलता है। इसके लिए USB-C पोर्ट भी है एंटीना बैंड्स के साथ। लेफ्ट हैंड साइड पे पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर है। मैं इतना ज्यादा यूज्ड टू हूं OnePlus के स्मार्टफोन से कि मेरे को मतलब सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 प्लस अजीब सा लगा क्योंकि इसमें बटन एकदम लेफ्ट हैंड साइड पे दे रखे और हर बार मुझे अपना हाथ ऐसे फैला के उनको दबाना पड़ता था, तो वो यूजेबिलिटी के मामले में मुझे उतना बढ़िया नहीं लगा। टॉप पे एक और माइक्रोफोन दे रखा है, सिम ट्रे स्लॉट दे रखा है जो कि हाइब्रिड सिम ट्रे स्लॉट है। इसका एल्यूमिनियम फ्रेम है, डिस्प्ले जो है वो HDR10 प्लस कंप्लायंट है और इसमें ऑलवेज ऑन मोड का सपोर्ट है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन है। ये फोन जो है IP68 वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट रेटेड है, तो वो एक इसका प्लस पॉइंट है। और 1.5 मीटर तक आप इसको डुबा सकते हैं आधे घंटे के लिए। अगर मैं स्पेक्स की बात करूं तो इंडियन यूजर्स को और कुछ मार्केट्स में आपको एक अलग वर्जन मिलेगा एक्साइनोस वाला, और वहीं USA और चाइना वाले यूजर्स को स्नैपड्रैगन 855 वाला वर्जन मिलेगा। तो डिपेंड करता है इस बात पे कि आप कैसे यूजर हैं। 9825 जो है एक्साइनोस इसके अंदर वो काफी हद तक एक बढ़िया चिपसेट है, पर स्नैपड्रैगन 855 जो है कई मामलों में ज्यादा एफिशिएंट है और सिग्नल एफिशिएंसी और भी कई सारे मामलों में एक बेटर चिपसेट है। तो अगर आप एक ऐसे व्यक्ति है जिसके पास कहीं से ऑप्शन है कि वो 855 वाला वर्जन खरीद सके तो मैं वो वाला रिकमेंड करूंगा। 9825 वाला भी कोई ज्यादा बुरा नहीं है, ऑलमोस्ट 99% दोनों सेम ही मॉडल्स हैं। जो इंटरनल स्टोरेज है इसके अंदर बहुत ही फास्ट है और आप एकदम 512 GB तक के वर्जन तक भी जा सकते हैं। इसके अंदर 12 GB तक रैम दे रखी है जो कि एकदम ओवरकिल फील होती है। इसके अंदर स्टीरियो स्पीकर्स का भी सेटअप दे रखा है और इसमें सेंट्रली अलाइंड होल पंच नॉच है जो कि उतना ज्यादा बॉदरसम नहीं लगता। बट अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो कि बहुत ज्यादा अपने फोन को यूज करते हैं तो आपको ऐसा लगेगा थोड़े टाइम के बाद आप उसको नोटिस नहीं करेंगे। तो ये किसी और टीयर ड्रॉप नॉच या फिर किसी और टाइप की ड्यू ड्रॉप नॉच वगैरह से तो मुझे एक ज्यादा बेटर अप्रोच लगा। ये डॉल्बी एटमॉस ऑडियो के सपोर्ट के साथ आता है, बट जो इसमें 3.5mm जैक की कमी कर दी है उसकी वजह से थोड़ा सा मैं डिसअपॉइंटेड हुआ। नोट सीरीज में हमेशा से सब कुछ दिया जाता था, पर इस बार ये एक कमी करके इन्होंने थोड़ी सी फीलिंग खराब कर दी। ये जो डिवाइस है FM रेडियो के साथ आता है, पर कुछ ही रीजन्स में वो मिलता है। ऑडियो जो है वो थोड़ा और लाउड हो सकता था, मतलब स्टीरियो स्पीकर सेटअप होने के बावजूद जो मैक्सिमम ऑडियो था वो मुझे उतना ज्यादा लाउड नहीं लगा। बैटरी लाइफ जो है बहुत ही गजब है, डिस्पाइट द फैक्ट कि एक बहुत ही पावर हंग्री डिस्प्ले के साथ आता है, एक मतलब ऐसी चिपसेट के साथ आता है जो कि काफी ज्यादा पावर हंग्री है। बट बैटरी लाइफ मुझे फिर भी सही लगी क्योंकि इसके अंदर बड़ी सी 4300 mAh की बैटरी दे रखी है और ये बहुत ही ज्यादा फास्ट 45 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है, तो उस मामले में भी ये बहुत ही गजब है। इसमें फास्ट वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट है 15 वॉट तक का और ये रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी कर सकता है 9 वॉट तक की, तो आप अपने एयरपॉड्स वगैरह को इससे आराम से चार्ज कर सकते हैं। परफॉर्मेंस इन जनरल काफी स्मूथ लगी मुझे थ्रू आउट और One UI जो काफी ज्यादा इंप्रूव हो चुका है पहले के मुकाबले। गेमिंग का एक्सपीरियंस भी इस पे ग्रेट था और एक फ्लैगशिप फोन है यार, इस पे तो गेमिंग वगैरह में मजा आएगा
ही आएगा। बड़ी बैटरी और बड़ा डिस्प्ले जो है वो पूरे एक्सपीरियंस को काफी हद तक एम्पलीफाई कर देता है। और कैमरा जो है नोट 10 प्लस पे अभी सबसे बेस्ट कैमराज में से है आउट देयर, और DxO Mark पे भी इसको शायद से सबसे हाईएस्ट रेटेड स्मार्टफोन कहा गया है अभी के लिए। और मुझे भी ऐसा लगा कि काफी हद तक सही लगा, पर ये सब तब तक के लिए वैलिड है जब तक कि अगला आईफोन जो कि कुछ दिनों में आने वाला है और मेट 30 सीरीज जो कि सितंबर 19 को आने वाली है, तब तक ही मेरे को लगता है ये वैलिड है। वरना तो जब वो फोन्स आ जाएंगे मार्केट में, वो तो यार कुछ अलग ही होंगे और उनका कैमरा डेफिनेटली इससे शायद से बेटर होगा। सैमसंग अभी भी अपना 12 मेगापिक्सल का f1.5 से 2.4 तक के वेरिएबल अपर्चर वाला कैमरा को यूज कर रहा है, जिसमें OIS और ड्यूल पिक्सल PDF की है। 12 मेगापिक्सल का इसमें टेलीफोटो लेंस है, 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और इसके अंदर सुपर स्टेडी वीडियो का सपोर्ट है। मतलब एकदम एक्शन कैमरा वाली फीलिंग आई थी जब मैं इससे वीडियोस को रिकॉर्ड कर रहा था। और आप इसको हाथ में लेके फोन को लेते हुए आप भाग सकते हैं और तब भी आपको बहुत ही ज्यादा स्मूथ वीडियो मिलेगी, तो इसके प्लस पॉइंट्स में से एक है। जो 10 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर है वो मुझे एब्सोल्यूट बेस्ट इन क्लास तो नहीं लगा, पर फिर भी वो प्रिटी गुड है। और इसके अलावा सपोर्ट है इसके अंदर सुपर स्लो मोशन वीडियोस का 960 FPS तक, और 4K 60 FPS वीडियोस भी आप इस पे शूट कर सकते हैं। जो इसके अंदर अल्ट्रासोनिक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दे रखा है वो ठीक है, मतलब लेकिन उतना ज्यादा फास्ट मुझे नहीं लगा। मैं उसके बजाय तो फेस अनलॉक वाले फीचर को यूज करना ज्यादा पसंद करूंगा। कैमरा की अगर और बात की जाए तो शायद से स्टिल्स फोटोग्राफ के मामले में ये अभी सेकंड बेस्ट स्मार्टफोन है P30 Pro के बाद, और वीडियोस के मामले में तो अभी शायद से बेस्ट स्मार्टफोन है। अगर X Pen के एक्सपीरियंस की बात करूं तो अब ये गायरोस्कोप सेंसर, एक्सेलेरोमीटर और ब्लूटूथ के साथ भी आता है। लॉन्ग टर्म नोट यूजर्स को ये बात बहुत अच्छी लगेगी कि मतलब इसमें भी जेस्चर्स वगैरह ऐड कर दिए कि आप पेन को लेकर ऐसे फ्लिक करें और फ्लिक डाउन करें तो आप सेल्फी वगैरह ले सकते हैं, एयर जेस्चर्स कर सकते हैं। पर मुझे काफी हद तक गिमिकी लगा और इससे एक्चुअल रियल वर्ल्ड यूसेज में उतना ज्यादा फर्क नहीं आता। बट जब आप सीधे फोन से पेन को बाहर निकाल के नोट्स वगैरह लेते हैं, वो एक बढ़िया और नॉवल फीचर है, और वो तो ऐसा है जो कि हर एक नोट यूजर बहुत ज्यादा यूज करता है। इसके अंदर सपोर्ट आ गया रिकॉग्निशन ऑफ रिटन टेक्स्ट के लिए, और ये इंडेक्सिंग भी करता है आपके लिखे हुए टेक्स्ट की, ताकि आप उसको आराम से सर्च कर सके। और इसके अलावा ये शायद से हर किसी के लिए उतना ज्यादा बढ़िया वर्क ना करे, बट वही है कि S Pen के जो फीचर्स है उनको समय के साथ इंप्रूव किया जा सकता है, और वो एक ऐसी चीज है जो कि बेहतर ही होती जाएगी। सैमसंग का बिग इसमें अभी भी दे रखा है और एक्सपीरियंस जो है वो पहले जैसा ही है, बट अब उतना ज्यादा ऑब्ट्रूसिव नहीं है। अब अगर मैं फाइनल वर्डिक्ट की बात करूं कि ये फोन किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए, तो मैं कहूंगा अपने हॉर्सेस को होल्ड करें, होल्ड डाउन योर हॉर्सेस। अभी इस फोन को ना लें, क्योंकि जस्ट सितंबर 10 को नए आईफोन्स का लॉन्च हो रहा है। सितंबर 19 को अभी Huawei Mate 30 की सीरीज लॉन्च हो रही है। सितंबर 26 को OnePlus 70 और 70 Pro आ रहे हैं। इतने सारे फोन अभी मार्केट में आ रहे हैं कि हो सकता है कि अगर आप जल्दबाजी करके अभी नोट 10 प्लस ले लें तो आपको ऐसा लगेगा भविष्य में कि शायद से और बेटर आप कुछ ले सकते थे। तो नोट 10 प्लस एक बहुत ही गजब फोन है, काफी कुछ इसमें बढ़िया है, बट मार्केट में इनोवेशन इतनी तेजी से हो रहा है कि अभी के लिए मैं कहूंगा कि अभी इंतजार करिए, सब कुछ लॉन्च हो जाने दीजिए, फिर देखिए कि आपकी जो नीड्स है उसको क्या नोट 10 प्लस तब भी सेटिस्फाई कर पा रहा है कि नहीं, तब एक इन्फॉर्म डिसीजन लीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें, इंस्पायर टू हिंदी को सब्सक्राइब करें और हमेशा की तरह सतत निरंतर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित रखें।